दोस्तों नमस्कार, मैं दिनेश चंद्र। और दोस्तों ये स्विफ्ट डिज़ायर गाड़ी है और इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम आ रही है इंजन नॉइज़ की। और इसका जो टाइमिंग चेन है वो हम खोलने वाले हैं। इसका जो टाइमिंग चेन है बहुत भयंकर तरीके से नॉइज़ कर रहा था, आवाज़ कर रहा था। देखिए हमने इसकी सारी फिटिंग खोल ली है। अभी इसका जो ये बोल्ट रह गया है वाटर पंप का, एक बोल्ट यहाँ है, एक इसके नीचे है। तो ये 2 बोल्ट हम खोलने वाले हैं, एक ये है, एक इसके नीचे है। और वाटर पंप बाहर आने के बाद ये प्लेट का सारे बोल्ट हम लोगों ने खोल दिए हैं, देख सकते हैं। तो चैम्बर वगैरह ये सारी चीज़ें, ये पुली, ये फैन बेल्ट एडजस्टर, ये पुली वगैरह सब हमने खोल दिया है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, देखिए पहले से भी गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा लीकेज हो रखा है। देखिए कितना ऑल ही ऑल हो रहा है चारों तरफ से। तो इसका हम टाइमिंग चेन निकालने वाले हैं और आप लोगों को दिखाएंगे कि ये किस वजह से नॉइज़ किया है, आवाज़ किया है, जो टाइमिंग बेल्ट टाइमिंग चेन है। तो अभी हम इसको थोड़ा वेट करते हैं। लड़का टूल लेने के लिए गया हुआ है क्योंकि जो दूसरी गोटी है वो उसे खोल नहीं पा रही है, स्लिप मार रही है। तो अभी हम उस नई गोटी मंगाया है इसके लिए। फाइनली अभी हमें इसको खोल के निकालने वाले हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक, हम आपको दिखाएंगे ये क्यों टाइमिंग चेन आवाज़ किया, क्योंकि इस गाड़ी का इंजन भी हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने इसका टाइमिंग कवर बाहर निकाल लिया है और देखिए इसके अंदर जो प्रॉब्लम मिली है, देखिए कितना जो टाइमिंग चेन है वो लूज़ हो गया। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए जब गाड़ी चल रही है तो बहुत भयंकर तरीके से आवाज़ कर रहा था। देखिए एक बार और नज़दीक से दिखा देता हूँ लोग, देखिए देख रहे हैं ना, ये देखिए। तो अभी हम इसका ये पूरा सेट निकालेंगे, ऊपर और नीचे के स्पॉकेट चेंज करेंगे। ये गाइड भी इसके हम चेंज करने वाले हैं, वाली गाइड है जो, और एडजस्टर तो यही पुराना चल जाएगा। तो अभी हम इसे बाहर निकालते हैं और करते हैं इसे तरीके से, ओके। तो दोस्तों फाइनली हमने इसमें देखिए मारुति MGP का नया चेन है, टाइमिंग चेन और एक गाइड डाल रहे हैं। तो दोनों गाइड है, ये राइट हैंड और लेफ्ट हैंड का। और ये टाइमिंग चेन स्पॉकेट, 2 स्पॉकेट है, नीचे वाला और ऊपर वाला है। देखिए न्यू डाल रहे हैं सब दोनों चीज़ें। अभी हम गाइड वगैरह सेट करेंगे इसके अंदर और ओरिजिनली MGP के डाल रहे हैं हम। फाइनली हमारी गाड़ी हो गई है कंप्लीट और हम आपको गाड़ी को स्टार्ट करा के दिखाते हैं इसका साउंड कैसा हो गया है। ये हमने टाइमिंग चेन, ये देखिए पुराना आइटम है, टाइमिंग चेन, स्पॉकेट और ये गाइड। देखिए ये हमने गाइड भी चेंज किए, लेकिन जो एडजस्टर है टाइमिंग एडजस्टर चेंज नहीं किया है। चलो भाई स्टार्ट कर। देखिए साउंड देख रहे हो ना, साउंड। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट है, छूते स्टार्ट हो गई है। थोड़ा लॉन्ग सेल्फ लिया है, गाड़ी एकदम परफेक्ट हो चुकी है। कोई लीकेज वगैरह चेक कर रहे हैं, देखिए कोई लीकेज भी नहीं है किसी भी तरीक़ा का। देखिए देख रहे हो ना, एकदम परफेक्ट हो गई है गाड़ी। ये देखिए, और अब ये पत्ती भी कसनी बाकी है, देखिए आपको दिख रही होगी। तो लड़के ने इसे छोड़ दिया है, तो ठीक है। और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। सभी को जय हिंद और जय भारत।